السلام علیکم، صبح بخیر ناظرین، گڈ مارننگ. جے این کے کا تازہ ترین شمارہ لے کے آپ کے میزبان آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. مارچ 2017 کی 22 تاریخ دن بدھوار کا اور ورلڈ واٹر ڈے، عالمی یوم آب آج منایا جا رہا ہے. مطلع اول آلود ہے، ہلکی ہلکی بارش رات بھر بھی ہوتی رہی، ابھی بھی ہو رہی ہے. اور اس حوالے سے اگر آج کے دن کی اہمیت اور افادیت کی بات کریں تو کم از کم یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آج کے دن مہربان ہے، پانی برس رہا ہے. میں آپ کا میزبان ہوں امین بٹ، میرے ساتھ آج کے پروگرام میں شریک میزبان ہیں اظہر حاجنی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کرم، صبح خیر. السلام علیکم ناظرین، آپ بتائیے آپ کیسے ہیں، کیسی طبیعت ہے آپ کی؟ ویسے کل سے موسم نے دوبارہ کروٹ بدل لی اور کل شام سے بارشوں کا سلسلہ شروع ہوا. رات کے دوران بھی وقفے کے بعد بارشیں ہوتی رہیں، اور ابھی جب ہم اسٹوڈیوز آ رہے تھے تو بارشیں ہو رہی تھی. خیر، جس طرح کمین صاحب کہہ رہے تھے آج کے دن کے حوالے سے، آج کے دن کی اہمیت کے حوالے سے، اس پر ہم ضرور بات کریں گے. لیکن اس سے قبل ایک سوال مجھے امین صاحب سے پوچھنا ہے. امین صاحب، آج کی دنیا میں، آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کوشش کر رہا ہے کہ باقی سیاروں پر بھی دیکھے کہ کیا وہاں پر بھی زندگی ہے. اور آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ جب اس قسم کی کوشش کی جاتی ہے، جب دیکھا جاتا ہے کہ آیا کسی اور سیارے پر زندگی ہے یا نہیں ہے، آیا کسی اور پلینٹ پر زندگی ہے یا نہیں ہے، تو کون سی چیز سب سے پہلے تلاش کی جاتی ہے؟ اس سے پہلے کہ آپ کے سوال کا، استفسار کا میں جواب دوں، میں یہی کہنا چاہوں گا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن. اور اللہ کرے کہ ہمارے جو جوان ہیں وہ جو ان کے اندر ایک تجسس کی کیفیت، اس کو برقرار رکھ کے اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں جو کچھ ہمارے لیے پیدا کیا ہے اس کو تلاش کرنے کی جو جستجو ہے اس میں اور اضافہ ہو. مجھے لگتا ہے کہ ہر جگہ جب انسان اس دنیا کے حوالے سے، آپ کہیں، یہ مانا یہ جاتا ہے کہ دنیا کی ہر تہذیب جو ہے وہ کسی دریا کے کنارے پہ پنپی ہے. جی، آپ اپنی ریاست جموں کشمیر کے حوالے سے بات کریں تو ہماری جو تہذیب ہے اسے جہلم دریا کے ساتھ، اویتسہ کے ساتھ جوڑ کے آپ دے سکتے ہیں. ایسے ہی دنیا میں کہیں پہ بھی جتنے دریاؤں کے نام آپ کو یاد آئیں گے اس کے آس پاس تاریخی طور پہ آپ کو لگے گا کہ انسانی بستیوں کا آغاز ہوا ہے. اور جو باقی سیاروں کی بات کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہاں پہ بھی پانی کی ہی تلاش ہوگی. بالکل صحیح فرمایا، اور پانی سے ہی زندگی ہے، اور پانی کے بغیر زندگی کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا ہے. اور امین صاحب، دوسرا سوال آپ سے، خیر آج مجھے موقع مل رہا ہے، آج موضوع ایسا ہے کہ میں آپ سے سوالات پوچھوں، کیا آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ جو ہمارا پلینٹ ہے ارتھ کا کتنا حصہ پانی ہے؟ میں دونوں مطلب سطحوں پہ اس کا جواب دوں گا. ایک تو دنیا میں ویسے بھی مانا جاتا ہے کہ 75% 3/4 آف دا ورلڈ از واٹر. اور انسانی جسم کی جہاں تک بات کریں گے ہم تو اس میں جو خون ہے اس میں بھی مانا جاتا ہے 70% جو ہے، بلکہ اس سے شاید کچھ زیادہ ہوگا، آئی ایم ناٹ میتھمیٹیکلی ویری کریکٹ، لیکن پروپورشن یہی ہے کہ 70% جو تقریباً آپ انسان سے جس جسم سے خون اس میں زمین اس کات کر ایسے تو ہے ونو کہ 75% شو زمین سو حص یس آب شو تو ایک ونت زی ایم 75% دی مز کوتا شو سو حص یس چن لائق آب شو اس چت ہے کوئی استعمال ہے کوئی کرت میں بس اس مو شو سو آب چن لائق یس نے انسانن پن اتھو سے خراب کر کے. امین صاحب یہ کافی ہمارے ناظرین کو سرپرائز کرے گی یہ بات کہ اس 75% پانی کے حصے کا صرف 3% حصہ ایسا ہے جو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور اس 3% حصے میں بھی 70% حصہ وہ ہے جو گلیشیئرز کی صورت میں یا اس کے علاوہ برف کی صورت میں موجود ہے. تو اس سے اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ بہت ہی کم پانی اور بہت سارے لوگ، پورے دنیا کی اگر ہم بات کریں، دنیا کے 750 کروڑ لوگ، اور ان کو یہ پانی استعمال کرنا پڑتا ہے. اب یہ کتنی اہم بات ہے، کتنی سنجیدگی کے ساتھ ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہوگا کہ ہم پانی کا کس طرح صحیح استعمال کریں، اور ہم اپنے آبی ذخائر کو، آبی وسائل کو آلودہ کرتے ہیں. اگر ہم فگرز کی طرف دیکھیں، اگر ہم اس اور ذرا سنجیدہ ہو کر سوچیں تو ہم پانی کو آلودہ نہیں کریں گے. اور کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ اگر ہم اسی طرح پانی کو آلودہ کرتے رہیں گے، یا محققین کا کہنا ہے، ان لوگوں کا کہنا ہے جن کی ماشاء اللہ بہت اچھی سوچ سمجھ ہے، کہ اگر ہم اسی طرح پانی کو آلودہ کرتے رہیں گے تو ایک دن وہ بھی آئے گا جب ہمیں پانی بھی پیٹرول کی طرح اور دودھ کی طرح خرید کر لینا پڑے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس دن سے بچائے. یہ بڑی ایک تشویشناک صورتحال ہے، اور اس میں ایک طرف سے یہ تو ہے کہ مس یوز جو ہو رہا ہے،
پانی کا. دوسرا یہ ہے کہ جو پولیوشن ہو رہا ہے واٹر کا, پرٹیکولرلی واٹر باڈیز کا, اور ہماری ریاست کوئی ایکسیپشن نہیں ہے اس میں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مالا مال کیا ہے آبی ذخائر سے, لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اس حوالے سے کانشیس نہیں ہیں. بلکہ جو کچھ ہمیں اپنے اسلاف سے ملا ہے, مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہم جس طرح سے مس یوز کر رہے ہیں اور جس طرح کا پولیوشن واٹر باڈیز میں ہو رہا ہے. آپ جہلم کو دیکھیں, ڈل کو دیکھیں, ولر کو دیکھیں, مانس بل تو خیر کسی حد تک ابھی بھی محفوظ ہے. تو جو کچھ صورتحال ہے وہ میرے خیال سے ہمیں بہت زیادہ سوچنا. میں ایک اور بات آپ کی بات سے نکل کے آ گئی. ایک تو پانی کی جو اہمیت وہ تو ہے ہی ہے, اس کے بغیر تو انسان کا زندہ رہنا ممکن ہی نہیں ہے. میں ایک دو دن پہلے ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, ممبئی میں ایک ڈاکٹر ہیں, بڑے مشہور معالج ہیں عارض قلب کے. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ کوئی ایک ٹپ ہمیں بتائیے جس سے ہم بالکل صحت مند رہ سکیں اور بہت زیادہ مشقت نہ کرنی پڑے, تو انہوں نے تین چیزیں بتائی. ایک انہوں نے یہ کہا کہ آپ صبح اٹھ کے ایک لیٹر پانی ضرور پیئے, نہار منہ کچھ بھی لینے سے پہلے. اور اس کے بعد ایک اور ٹپ جو میں نے پہلی بار سنا, انہوں نے کہا جب بھی آپ کھانا کھائیں تو اس کے 40 منٹ کے بعد آپ گرم پانی کا ایک گلاس پی لیں, تو یہ آپ کے ہاضمے وغیرہ کے معاملات کو بہت ہی درست کرے گا. اور تیسری بڑی اچھی سی بات جو انہوں نے کہی کہ کوشش یہ کریں کہ پانی آپ کبھی کھڑے ہو کے نہ پیئیں بلکہ بیٹھ کے پیئیں. اور اس حوالے سے تو اگر آپ اسلامی تعلیمات کا مطالعہ بھی کریں گے, اس میں بھی اس بات کی تاکید تلقین کی گئی, اور انہوں نے اس کے لیے ایک سائنٹیفک ریزن بھی دیا, کہا اس کی وجہ سے آپ کی جو ہڈیاں ہیں وہ کمزور ہو جاتی ہیں. یہ تو خیر اس کا ایک اور پہلو نکلا ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ آج کی تاریخ میں جب ہم ورلڈ واٹر ڈے یا عالمی یوم آب کے حوالے سے بات کریں, تو دنیا کے باقی لوگ اس حوالے سے کیا کریں کیا نہ کریں. آج کے دن ہم صرف ایک قصد کر لیں, ایک ارادہ کر لیں کہ آج کے بعد کم از کم پولیتھین ہم کسی دریا, کسی ندی, کسی نہر جھیل میں نہ ڈالیں, کسی نہر میں نہ ڈالیں. اور مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑی سروس ہوگی وہ ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے. صحیح فرمایا امین صاحب. اور اس کے علاوہ آج کل ایک نیا کنسپٹ ہے واٹر ہارویسٹنگ کا, بہت اچھی بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو بارش کا پانی ہے اسے بچایا جائے. اور اس کے علاوہ یہ بھی جس طرح امین صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جب بڑے کچھ اچھا کریں گے تو اس کا براہ راست اثر بچوں پر پڑتا ہے, نوجوانوں پر پڑتا ہے. آپ کے بچے آپ کو دیکھ کر وہی کچھ کرتے ہیں جو کچھ آپ کرتے ہیں, وہ آپ کو آبزرو کرتے ہیں, آپ کو فالو کرتے ہیں. اگر آپ قدم آج اٹھائیں گے اپنے آبی ذخائر کو, آبی وسائل کو صاف ستھرا رکھنے کے حوالے سے, تو جو ہماری آنے والی نسلیں ہیں ان کے لیے ہم صاف پانی بچا سکیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کریں گے کہ ان اچھی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق دے اور ان اچھی باتوں کو سمجھنے کی توفیق دے. ہم موسم کے حوالے سے آپ کو یہ بتا دیں کہ محکمہ موسمیات کی یہ پیش گوئی ہے آج دن کے حوالے سے کہ وادی میں, سری نگر میں آج مزید بارشیں ہو سکتی ہیں اور بالائی علاقوں میں برف باری بھی ہو سکتی ہے, امکان ہے. اور اگر ہم جموں کی بات کریں, جموں میں گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہوں گی, ایسا کہنا ہے محکمہ موسمیات کا. اور لیہ لداخ میں بھی برف باری ہو سکتی ہے, بارشیں بھی ہو سکتی ہیں. اور اگر ہم درجہ حرارت کی بات کریں, سری نگر میں 10 ڈگری سیلسیس کے آس پاس, جموں میں 22 ڈگری سیلسیس کے آس پاس, اور لیہ لداخ میں 5 ڈگری سیلسیس کے آس پاس آج دن کا درجہ حرارت رہے گا. ہم اگر سری نگر جموں قومی شاہراہ کے حوالے سے بات کریں, اس شاہراہ کے حوالے سے بھی ہم اپڈیٹس آپ تک پہنچاتے ہیں. سری نگر جموں قومی شاہراہ پر آج گاڑیوں کو سری نگر سے جموں جانے کی اجازت ہوگی اور کسی بھی گاڑی کو مخالف سمت میں چلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تاہم ہماری آپ سے یہ گزارش ہوگی کہ رختے سفر باندھنے سے قبل, اس شاہراہ پر سفر کرنے سے قبل, ٹریفک کنٹرول روم سری نگر, ٹریفک کنٹرول روم جموں سے رابطہ کر لیجیے گا. آغاز ہم آج بھی موسیقی سے کریں گے. آج کا انتخاب ہے امین صاحب؟ ناظرین, ہماری یہ کوشش رہتی ہے کہ الگ الگ دنوں پہ الگ الگ قسم کے تحائف آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں. اور ہمارے بہت سارے ناظرین نے ہماری اس کاوش کو سراہا ہے کہ ہم ڈی ڈی آرکائیو سے ہمارے کچھ مایہ ناز گلوکاروں کی جو ریکارڈنگز ہمارے پاس محفوظ ہیں آپ تک پہنچاتے ہیں. اور آج بھی ڈی ڈی آرکائیو سے ہی انتخاب ہے ہمارے نہایت ہی پسندیدہ گلوکار یمن, اس کشیر منز کشیر محمد رفیع اسمنان غلام حسن سوسر نے آواز من صدا بند یہ بچ سنس ڈی ڈی آرکائیوس منز محفوظ اور شوہ نظران تہذ خدمت منز پیش. زمانے پکن ہم دم تو ٹکیا گو, زمانے پکن ہم دم تو ٹکیا گو, توئی گئی زمانے پکن ہم دم
خوشاوے بیٚیہِ تُہٕنٛز تہِ چھُ وٕچھان پرٛوگرام گُڈ مارنِنٛگ جے اینٛڈ کے. ناظرین، أزکِس پرٛوگرامَس منٛز چھِ اَسہِ اَکھ دُختَرِ کَشمیٖر یِمو لۄکچہِ وٲنٛسہِ منٛز پنٛنہِ خٲطرٕ اَکھ منفرد مقام چھُ کوٚرمُت حٲصِل، خاص کَر تعلیٖم تہٕ علمہِ ہِنٛدِس علمٕکِس مٲدانَس منٛز. تِمَن سۭتۍ سَپدو أسۍ روٗبَرو ییٚمہِ وقفہٕ پَتہٕ. ویلکم بیک. گڈ مارننگ جے این کے پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین، اور پروگرام ہر دن صبح 8 بجے سے لے کر 9 بجے تک آپ تک پہنچتا ہے. اور پروگرام میں اکثر بیشتر ہم آپ سے گزارش بھی کرتے ہیں کہ اپنی آرا سے ہمیں نوازیے، اور آج بھی آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ پروگرام کے حوالے سے اگر آپ کی کوئی رائے ہے، پروگرام میں کیا کچھ آپ دیکھنا چاہتے ہیں، پروگرام میں کس قسم کی تبدیلی آپ چاہتے ہیں، اس حوالے سے اپنی رائے ہم تک پہنچائیے گا. ddkshrinagar@yahoo.com ddkshrinagar@gmail.com دو ای میل پتہ ہے. اور امین صاحب نے جس طرح پہلے ہی فرمایا کہ آج کے مہمان کے حوالے سے، میں نے فرماتے ہم نہیں ہم عرض کرتے ہیں، نہیں ہمارے لیے تو بہت ہی معتبر ہے، اور ہم جب کہیں گے تو آپ فرمائیں گے.
अमीन साहब जिस तरह कह रहे थे आज के मेहमान के हवाले से, हम आपको बताना चाहेंगे कि जो हमारी आज की मेहमान है, हमने कई ऐसे बेटों से आपकी मुलाकात कराई है जिन्होंने हमारा फ़ख्र से सर ऊंचा किया है, ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में अच्छी खासी कारकर्दगी दिखा रहे हैं। लड़के भी और लड़कों के साथ साथ लड़कियाँ भी ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में, मुख्तलिफ फील्ड्स में अच्छा खासा काम कर रहे हैं और अपने वालदेन के साथ साथ इस वादी का नाम, इस रियासत का नाम रोशन कर रहे हैं। ऐसी एक बेटी आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हैं। मैं चाहूँगा कि ये अपना इंट्रोडक्शन खुद दें, अपने बारे में खुद बता दें और उसके बाद बातचीत का सिलसिला होगा। जी अस्सलाम वालेकुम। मैं इतना इंटरवेंशन ज़रूर कर लूँगा कि तारुफ तो अपना ये खुद कराएगी। हमारे साथ जो ये दुख्तर कश्मीर के नाम से जिनको मैंने जिक्र किया, इनका नाम आना बशीर है। मैं सोच रहा था कि अपना नाम ही खुद ही बता देंगी। मेरा नाम आना बशीर है और मैं लॉयर हूँ बाय प्रोफेशन और फ़िलहाल मैं ब्रिटिश स्टेट फंडेड यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल ऑफिसर हूँ। बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती हूँ। मैं 25 साल की हूँ और मैंने आधी दुनिया देख ली है अपनी जॉब की वजह से। क्या बात है। और कश्मीर तब भी मुझे अभी तक सबसे अच्छा लग रहा है। क्या बहुत बड़ी बात है। और जो आपका इंट्रोडक्शन है, इसमें ही बहुत सारे सवाल निकल आए हमारे लिए और एक अच्छी खासी माशाल्लाह गुफ्तगू होगी आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपकी जो तालीम तरबियत है वो कहाँ पर हुई और उसके बाद वकील बनना, लॉयर बनना, ये आपका ख्वाब था या कुछ इत्तफाक हो गया और आप लॉयर बन गई? सबसे पहले मैं ये बताइए आपकी स्कूलिंग वगैरह कहाँ पर हुई? मेरी स्कूलिंग जम्मू कश्मीर में ही हुई है। 12th तक जम्मू में जब छोटी थी, नर्सरी टिल 6th क्लास। ओके। और उसके बाद कश्मीर में न्यू कॉन्वेंट स्कूल में। 12th के बाद 17 साल की थी जब 12th हुआ और मेरे माँ बाप का सपना था कि मैं बाहर इंग्लैंड में पढ़ूं। उन्होंने बहुत सपोर्ट किया। मेरे तो दिमाग में भी नहीं था तब, मैं बहुत छोटी थी और एक्सपोजर बहुत कम था। जब मैं माँ बाप ने मुझे इनकरेज किया, उनका सपना था, तो मैं गई लॉ पढ़ना। ये मैं चाहती थी कि मैं लॉ पढ़ूं। अच्छा। मैं अपने मामा को देखती थी, वो वकील थे। Okay. वो बहुत अच्छे इंसान हैं, मैं अच्छा उन्हें बहुत मानती हूँ। तो उन्हें देख के मुझे लगा कि मुझे भी ये प्रोफेशन लेना चाहिए। Okay. और मैं इंग्लैंड गई लॉ पढ़ने, वहाँ का लॉ पढ़ा मैंने। फिर इंडिया में आके भी इंडियन लॉ के एग्जाम्स देने होते हैं यहाँ पे वकील जी, बनने जी, के लिए जी, सही है। तो यहाँ पे भी मैं वकील हूँ। यहाँ पे भी काम किया है मैंने 1.5 साल अपने उन्हीं मामा के साथ जम्मू हाई कोर्ट में। अच्छा। और मेरे माँ बाप आज बहुत खुश है। आज जिस यूनिवर्सिटी से मैंने लॉ करा उस यूनिवर्सिटी की ही मैं इंटरनेशनल ऑफिसर हूँ। उनके लीगल कॉन्ट्रैक्ट्स देखती हूँ साउथ एशिया की कंट्रीज में, जो एजेंट अग्रीमेंट्स बनते हैं, लीगल अग्रीमेंट्स, वो देखती हूँ। स्टूडेंट्स को इंटरव्यू लेती हूँ। बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती हूँ, कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करती हूँ, एजुकेशनल कॉन्फ्रेंसेस, जो भी नए नए सब्जेक्ट्स आते हैं, क्या लॉन्च होना है इनमें, वो सब देखती हूँ। वंडरफुल, बहुत खूब। आज की जो दुनिया, आज के दौर को स्पेशलाइजेशन की दुनिया कहा जाता है। पहले एक तस्वुर था कि अगर आपको वकील बनना है LLB कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फिर उस पर मास्टर्स डिग्री कर लीजिए। फिर बहुत ज़्यादा डिस्टिंक्शन के साथ जब बात की जाती तो कहते थे बॉरेट लॉ। वो एक मतलब एक बड़ा रियर किस्म का था, मतलब शायद हज़ार में से एक हुई। तो आज की जो दुनिया है लॉ के हवाले से, तो क्या इसमें स्पेशलाइजेशन है फील्ड्स का अलग अलग, मतलब कंपनी लॉ अलग हुआ या बाकी जैसे क्रिमिनल लॉ के हवाले से? तो आपका जो फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन है वो क्या है इसमें लॉ के हवाले से? मैंने क्रिमिनल लॉ, कंपनी लॉ, ब्रिटिश एडमिन लॉ, एडमिनिस्ट्रेशन लॉ, यूके का एडमिन लॉ और एथिक्स, लीगल एथिक्स, ब्रिटिश लीगल एथिक्स जो इंडिया में भी फॉलो होते हैं, माइनर चेंजेस के साथ जो इंडिया में फॉलो होते हैं, वो किए हुए हैं। तो ये आपका फील्ड ऑफ स्पेशलाइजेशन। जाहिर सी बात है कि इस किस्म की डिग्रियां हासिल करने के लिए और जब आप एक इंटरनेशनल सतह पे कंपीट करनी है तो बड़ा टफ कंपटीशन है। तो इसमें किस हद तक आपको लगता है कि हमारे जो कश्मीर के बच्चे हैं जिसमें आप शामिल हैं और आपने ये कर दिखाया है, तो क्या हमारी जो नरिशमेंट है यहाँ
इब्तदाई तालीम के हवाले से उस हद तक होती है कि अगर आपके अंदर शौक है, ज़ौक है और एक तड़प है तो आप इस सतह पे जा सकती हैं। और मतलब कॉमन जो हमारे यहाँ टैलेंट है उसके हवाले से मुश्किल नहीं है। मैं एग्जांपल दूंगी एक। जब मैं स्टूडेंट थी यहाँ इस स्टेट में तो मैं कोई बहुत ग्रेट स्टूडेंट नहीं थी। पढ़ाई में अच्छी थी, अच्छा मेरी पोजीशन हमेशा आती थी, बट मैं एक ऑलराउंडर नहीं थी। अच्छा। मेरे दोस्त नहीं थे, मैं बहुत ही सिंपल लड़की थी। बालों में तेल लगा के, दो चोटियां लगा के स्कूल जाना, स्कूल से वापस आना, दोस्त नहीं, घर वालों का सुनना, बहुत ही खामोश तबीयत वाली लड़की, एक कंजर्वेटिव टाइप का जो फैमिली एटमॉस्फेयर होता है हमारे यहाँ बड़ी। मेरे पास ज्यादा वो नहीं था, मेरे पास ज्यादा एक्सपोजर नहीं था तब, लेकिन जब मैं गई मुझे एक्सपोजर मिला। मैंने, मेरे को रोड भी क्रॉस करना नहीं आता था। मैं 17 साल की थी तब जब मैं गई। मैंने रोड क्रॉस करने से लेकर लाइब्रेरी में बैठ के रात रात को पढ़ने से लेकर अलग अलग तरह के प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करना, पार्ट टाइम जॉब्स करना, फुल टाइम जॉब्स करना, पैसे अर्न करना, मेरी पहली इनकम पाउंड्स में थी। अच्छा। और ट्रैवल करना, घूमना, सब सीखा वहाँ पे, सीखा इंडिपेंडेंस सीखी। जब मैं ऐसा कर सकती हूँ जिसके पास कोई एक्सपोजर नहीं था, आजकल तो काफ़ी ज़माना बदल गया, एक्सपोजर है तो कोई भी कर सकता मिलता है बच्चों को। और आजकल तो खैर एक ऐसी दुनिया है जिस दुनिया ने पूरी दुनिया को, एक जो इंटरनेट है, इंटरनेट की फैसिलिटी है या जो मॉडर्न गैजेट्स का इस्तेमाल करते हैं हमारे नौजवान भी और हर उम्र से ताल्लुक रखने वाले लोग, और इस वजह से अब पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन के रह गई है। हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह के तजुर्बात आप हमारे नाज़रीन के साथ शेयर कर रही हैं कि जब आप 17 साल की थी और कोई ख़ास एक्सपोजर नहीं था, घर में कोई ऐसा माहौल नहीं था, लेकिन फिर आप गई किसी और मुल्क में और वहाँ एक अलग किस्म का तर्ज़ ज़िंदगी, फिर वहाँ के लोगों के साथ इंटरेक्ट करना, और इनिशियली आप कह रही हैं कि आपने कहीं पर पार्ट टाइम जॉब भी किया ताकि वहाँ, क्योंकि बहुत बड़ा मसला होता है कि घर वाले आपको कितना भी पैसा दें लेकिन कहीं ना कहीं दिमाग में ये भी चल रहा होता है कि जो वहाँ का लाइफ स्टाइल है उसमें काफ़ी पैसा भी खर्च होता है, तो इंसान कुछ खुद भी अर्न करे। हमें यह बताइए कि उसके बाद जब आपकी बाज़ाबता वहाँ पर तरबियत शुरू हुई, जो आप करना चाहती थी, आप वकील बनना चाहती थी, तो उस दौरान आपको क्या लगा वहाँ की, यहाँ पर भी तो कश्मीर यूनिवर्सिटी या जो बाकी यहाँ के जो बाकी इदारे हैं वहाँ पर लॉ पढ़ाया जाता है, तो आपको लगा कि वहाँ जाकर आपने अच्छा डिसीजन लिया क्योंकि वहाँ पर एक्सपोजर बेहतर है, वहाँ पर पढ़ाने का निज़ाम मुख्तलिफ था और अच्छा था? हाँ जी, मैं बहुत प्राउड हूँ कि मैंने वो डिसीजन लिया, मेरे पेरेंट्स ने वो डिसीजन लिया तब। जो मैं आज हूँ वो उस डिसीजन की ही वजह से है। ऐसा नहीं है कि मैंने वो डिसीजन लिया, मेरे माँ बाप ने लिया, मैं वहाँ गई तभी मैं आज यहाँ हूँ। बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो यहाँ पे भी रहकर बहुत कुछ कर रहे हैं। आज दुनिया बहुत बढ़ गई है, आज बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, अवेयरनेस है, आप यहाँ रहो, एक्सचेंज प्रोग्राम में बाहर जाओ, बाहर के लोग यहाँ आते हैं एक्सचेंज प्रोग्राम में, बाहर के लोग यहाँ जॉब्स करें, यहाँ के बाहर जॉब्स करें, आप बाहर जॉब करो मगर आप अलग अलग जगह जा रहे हो, यहाँ पे आ रहे हो, तो अवेयरनेस अगर हो तो कुछ भी हो सकता है। अवेयरनेस की जी, और आपसे बहुत सारी बातें करनी है, खासकर जो आगाज़ में ही अपने इंट्रोडक्शन में आपने कहा कि आपने आधी दुनिया देखी है लेकिन उसके बाद भी जो आपकी फेवरेट जगह है, फेवरेट प्लेस है, दैट्स कश्मीर, एंड उस हवाले से हम ज़रूर जानना चाहेंगे आपसे कि कश्मीर की कौन सी ऐसी खास बात आपको लगी कि आपने आधी दुनिया देखी फिर भी आप कश्मीर से ही मोहब्बत करती हैं, और वैसे करनी भी चाहिए, कश्मीर बहुत खूबसूरत है। लेकिन इनका नुक्ता नज़र सुनते हैं, जानते हैं, लेकिन पहले एक छोटे से वक्फे के लिए रुकेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान हैं आना बशीर, लॉयर हैं, इनके साथ हम बात कर रहे हैं और अभी तक के जो इनके तजुर्बात हैं उस हवाले से ये कह रही हैं, और आपको आज की गुफ्तगू अच्छी लग रही होगी ऐसी हम उम्मीद करते हैं। और भी बहुत कुछ जानना है इनसे, आना से बहुत कुछ जानना है, और जिस तरह ये कह रही थी कि बहुत सारे ममालिक इन्होंने अभी तक देखे उस पर ज़रूर आएंगे, लेकिन पहले अखबार की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाएंगे, आगाज़ करेंगे द मिरर ऑफ कश्मीर अखबार से। द मिरर ऑफ कश्मीर अखबार की दो सुर्खियाँ आप तक पहुँचाएंगे, नवरोज वर्ल्ड अरब डे सेलिब्रेटेड इन कश्मीर, और दूसरी सुर्खी अनदर RET स्कैम सरफेसेस एट डोडा। आपको बताना चाहेंगे कि डीडी कश्मीर से आज टेलीकास्ट होने वाले प्रोग्राम की तफसीलत अगर आप देखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि कौन सा प्रोग्राम कब टेलीकास्ट होगा, तो द मिरर ऑफ कश्मीर अखबार का पहला
वाला सफा जरूर देखिएगा। नाज़िम, मेरे हाथ में अंग्रेजी अखबार, इसकी शह सुर्खी है, अयोध्या डिस्प्यूट सेंसिटिव सेटलमेंट थ्रू नेगोशिएशन सुप्रीम कोर्ट। मेरे पास एक अंग्रेजी रोजनामा है और इस अखबार की सुर्खी आप तक पहुंचाते हैं नाज़रीन। सुर्खी है, गवर्नमेंट अनमूड एज इन्फेक्शन थ्रेट लूम्स लार्ज इन स्कूल्स। नाज़िम, कशुर अखबार में अमिच सुर्खी से फोटो जर्नलिस्टस थप त्रावनस पे डी जी पी सुंद इजहार अफसोस, क्रिएशन हालात मंज मीडिया रोल अहम, गिल्डुक बाइकाट खत्म। एक अंग्रेजी रोजनामा मेरे पास पहले सफ़े पर ही एक अहम खबर शाया हुई है, इसी खबर के हवाले से सुर्खी आप तक पहुंचाएंगे। इस हवाले से हालांकि आगाज में भी बात हुई आपसे, हंड्रेड्स ऑफ व्हीकल्स लीव जम्मू फॉर श्रीनगर, रेंज लैश कश्मीर मरकरी गोज डाउन। नाज़रीन, उर्दू अखबार से शह सुर्खी है, भारत दरिया चनाब पर डैम का डिजाइन बदलने पर रजामंद, लौर कनलाई मनसूबे पर भारत ने पाकिस्तान के मौकफ की तायीद की और उम्मीद है कि बहुत जल्द मफाहमत हो जाएगी आसिफ बे। जी, और एक दिलखराश खबर की सुर्खी आपके साथ शेयर कर रहे हैं, उर्दू रोजनामे से ले रहे हैं ये सुर्खी, अनंतनाग में तबाहकुन आग, छह मकानात नजरे आतश। और ये थी अखबारात की सुर्खियां, हम आपसे पहले भी गुजारिश कर चुके हैं प्रोग्राम में और अक्सर पेशतर आप तक ये बात पहुंचाते हैं कि प्रोग्राम के हवाले से जो भी आपकी राय है, प्रोग्राम के हवाले से जो भी आपके तासुरात हैं वो हम तक पहुंचाइएगा। बेहद खुशी है कि आज के प्रोग्राम में चंद ईमेल्स हम इंक्लूड कर रहे हैं, आपके रिस्पॉन्सेस इंक्लूड कर रहे हैं। अमीन साहब, हमें एक ईमेल मिला है पीरज़ादा आज़िब की जानिब से और ये अपने ईमेल में इस ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि अपने प्रोग्राम में मौसीकार एआर रहमान साहब को कभी दावत दीजिए। बहुत खुशी हुई ये सुन के कि आप प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके के हवाले से ये तवक्कु रखते हैं कि एआर रहमान जैसे बड़े फनकार को इस प्रोग्राम के प्लेटफार्म पे तशरीफ़ आवर होना चाहिए। अल्लाह करे कि आपका इस तरह से जो कहना है वो कबूल हो जाए, कभी हमें उनकी मेज़बानी का मौका मिले, हमारे लिए तो बड़ी खुशी की बात होगी। बिल्कुल सही फरमाया अमीन साहब। और दूसरा ईमेल हम तक पहुँचा है बिलाल साहब की जानिब से और बिलाल साहब का ये कहना है, इनकी भी ये ख्वाहिश है कि नसीमुल हक साहब को हम प्रोग्राम में दावत दें। खैर, इस ईमेल का जवाब मैं भी दे सकता हूँ। अमीन साहब ने कहा कि यार रहमान साहब के हवाले से हम कोशिश ज़रूर करेंगे, आने वाले दिनों में शायद मुमकिन हो उनको हम दावत देंगे, कि ये वाली ख्वाहिश जल्दी पूरी की जा सकती है। ज़रूर उसे गुजारिश करेंगे। नसीमुल हक साहब से डोडा से उनका ताल्लुक है, आ सकते हैं यहाँ कश्मीर और आपकी खिदमत में ज़रूर अपनी खूबसूरत आवाज़ में बहुत खूबसूरत खूबसूरत तोहफे पेश करेंगे और आपसे बात भी करेंगे। और एक ईमेल अमीन साहब और ईमेल करने वाले जो हमारे दोस्त हैं इनका नाम है शुएब रशीद और अपने ईमेल में लिखते हैं कि मैं इस प्रोग्राम को बेहद पसंद करता हूं और आपके हवाले से कहा है कि अमीन साहब अच्छे लगते हैं लेकिन अमीन साहब कभी कभार तफसीलात में जाते हैं, तो हमारी ये गुजारिश होगी अमीन साहब से कि ज़्यादा डिटेल में न जाया करें। मैं आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि मेरे लिए वो लोग जो कहीं हमारी कोताहियाँ खामियाँ हैं उनकी तरफ निशानदेही करें, वो हमारे सबसे अच्छे दोस्त। लेकिन एक मुख्तसर सी वजाहत यह है कि ये प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे एंड के में जब हमारे अपने मेहमानों के साथ गुफ्तगू का सिलसिला होता है, ये इंटरव्यू नहीं होता है और ये डिबेट भी नहीं होता है। हमारे इस प्रोग्राम का फॉर्मेट ये है कि हम इंटरेक्शन करते हैं, कुछ हम अपनी गुजारिशात उन तक पहुँचाते हैं, कुछ उनके ख्याल पहुँचाते हैं, लेकिन उसके बावजूद जो कुछ आपने कहा उस पर ज़रूर अमल करने की ज़रूरत है और अमल किया जाए। जी, और एक ईमेल हमें मिला है, ईमेल करने वाले दोस्त हैं जीशान यासीन। जीशान यासीन साहब कहते हैं कि कभी कभार ऐसा मामला हो जाता है प्रोग्राम में कि ऑडियो हम सही तौर नहीं सुन पाते हैं या कभी कभार विजुअल में कोई मामला होता है, खैर कभी कभार कोई टेक्निकल स्नैग होता है, उसके लिए हम माजरत चाहते हैं। हमारी तो यही कोशिश रहती है कि कोई ऐसा मसला पेश ना आए, लेकिन खैर हम तो डिपेंडेंट पूरी तरह टेक्नोलॉजी पर है, मशीनरी पर है, तो कभी कभार ऐसा हो जाता है, उसके लिए हम माजरत खा हैं। और एक ईमेल करने वाले दोस्त हैं अमीन साहब, काजी गुलाम रसूल साहब जब गेस्ट थे उस प्रोग्राम के हवाले से इन्होंने तारीफ़ की है प्रोग्राम की और काफ़ी सराहा है। आपका नाम है मोहम्मद यासीन और आप ईमेल कर रहे हैं बादामवारी श्रीनगर से। आपने प्रोग्राम के उस शुमारे को पसंद किया, बाकी शुमारे भी देखते रहिएगा, हमारी कोशिश रहती है कि जस्तजू के खूब से खूबतर बने। काजी गुलाम रसूल साहब वाला एपिसोड आपने पसंद किया, हमारे बुजुर्ग हैं, नहायत ही मोहतरम शख्सियत, और भी हमारे प्रोग्राम में काफ़ी शख्सियत के साथ मुलाकात है। जी, वानी सभा का ईमेल मिला है हमें और वानी सभा प्रोग्राम की काफ़ी ज़्यादा सराहना करती हैं और हमारी कोशिश को सराहती हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप कहती हैं कि आप और आपके अफराद खाना प्रोग्राम को रेगुलरली देखते हैं और आपने भी ये कहा है कि गेस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा बोलने का मौका मिले। हम कोशिश करते हैं, हम तो खैर हमेशा ही आपसे बात करते हैं, लेकिन जब कोई गेस्ट होता है हम उनको मौका दें बोलने का। मेरे ख्याल से
हमें ईमेल्स का जो मामला है जितना जल्द हम इसको निपटा सके। जी, अमीर साहब, और जी फिर एक इल्जाम आ जाएगा, गेस्ट को बोलने का मौका नहीं दिया जी। और एक ईमेल, और ईमेल करने वाले जो हमारे दोस्त हैं इनका नाम है मोहम्मद दुरान, और ईमेल में लिखते हैं, प्लीज एक्सेप्ट माय हार्टफेल्ट कांग्रेचुलेशंस फॉर योर एफर्ट्स इन प्रेजेंटिंग गुड मॉर्निंग जेएनके शो। ये लिखते हैं कि मैंने बहुत ज्यादा पसंद किया 16 मार्च का जो एपिसोड था गुड मॉर्निंग जेएनके प्रोग्राम का, वो मैंने बेहद पसंद किया। उस दिन प्रोफेसर गुलाम नबी फिराक पर मबनी जो फिल्म की स्क्रीनिंग हुई थी उस पर मबनी एक रिपोर्ट प्रोग्राम में टेलीकास्ट हुई। ये चाहते हैं कि हम ये एपिसोड जल्द अज जल्द यूट्यूब पर अपलोड करें, कोशिश की जाएगी। इस हवाले से आपने लिखा है कि आप खैर कुछ एंकर्स का नाम लिखा है उसमें मेरा भी जिक्र है, अमीन साहब का भी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इसके लिए। और कोशिश की जाएगी कि जो 16 मार्च का एपिसोड है उसे यूट्यूब पर अपलोड किया जाए और आप देख पाएंगे आराम से अपने घर में। और एक ईमेल, और ईमेल करने वाले हैं उबैद वानी, आपने लिखा है कि मेरी ये गुजारिश है कि प्रोग्रामस मजो करा ज्यादा पहन कशिर पा कोशिश, मगर पे कह तम नाजर यम नशुर हेकान समझ तम यह शिकायत करा तुम्हें ज्यादा बोलान अशुर समझ कह। और इस पर भी डिपेंड करता है कि आपके जो मेहमान हैं वो किस जुबान में ज्यादा कम्फर्टेबल है। जैसे आज हमारी मेहमान है आना बशीर, तो मैंने इनसे पूछा कि आप कश्मीरी में बात कर पाती हूँ, कहते मैं तो समझती हूँ, बोलती भी हूँ और बड़े फख्र से बोलती हूँ, लेकिन कम्फर्टेबली मैं अंग्रेजी या उर्दू में बोल पाती हूँ। तो चॉइस लाइज विद द गेस्ट, और जब गेस्ट उर्दू में बोले या अंग्रेजी में बोले, जाहिर सी बात है कि हमारा रिस्पॉन्स भी कोशिश यही होती है कि उस जुबान। एक आखिरी ईमेल जो आपने नाज़रीन तक पहुँचाएंगे, ये आखिरी ईमेल हम तक पहुँचाया है सईद साइमा गुलजार ने, और सईद साइमा गुलजार लिखती हैं अमीन साहब कि ये प्रोग्राम को बहुत ज्यादा पसंद करती हैं और इन्हें काफी फख्र महसूस हो रहा है कि ये हमें ईमेल कर रही हैं। इस मोहब्बत के लिए, प्यार के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं आना बशीर से। आना बशीर एक लॉयर है, वकील है। अच्छा आना, हमें ये बताइएगा कि आपने कहा कि आपने तकरीबन आधी दुनिया देखी है अभी तक, कितने ममालिक आपने आज तक देखे हैं, अभी तक देखे हैं, और फिर जब उन ममालिक का आप मवाजना करते हैं कश्मीर के साथ, क्या लगता है आपको, क्या क्या खसूसियात है कश्मीर की? बहुत खूबसूरत जगह है, यहाँ के लोग बहुत खूबसूरत हैं, बाहर से ही नहीं अंदर से भी। तो यही एक बहुत बड़ी बात है कि ये जगह मुझे क्यों इतनी पसंद है, और मेरा यहाँ मेरी ये मेरी जगह है तो अपनी जगह सबको पसंद होती है। अच्छा, आप कहाँ कहाँ मतलब घूमी हैं? घूमना नहीं आएगा लफ्ज उसके लिए, आप कहाँ कहाँ गई हैं? मैं घूमती भी हूँ। मोस्टली मुझे लगता है कि आपका जो एक प्रोफेशनल सिलसिला रहता है ट्रैवलिंग का, तो कहाँ कहाँ हो आई हैं आप? मैं इंग्लैंड, वो तो जाहिर सी बात है, स्कॉटलैंड, अच्छा, वेल्स, टर्की, अच्छा, दुबई, अबू धाबी, ढाका, बांग्लादेश, माशाल्लाह, श्रीलंका, लंबी फहरिस्त है। साउथ एशिया तो तकरीबन पूरा ही आ जाएगा ना। याद नहीं आ रही है, अब इतनी लंबी फहरिस्त होगी, इतने ममालिक आपने देखे हैं तो याद कहाँ रहेगा। लेकिन हम ये जरूर आपसे जानना चाहेंगे अमीन साहब, मुझे लगता है ठीक रहेगा इनसे ये पूछना कि जो आपने बहुत सारे ममालिक देखे, आपने कहा कि कश्मीर को लेकर जब आपने बात की, आपने कहा ये मेरी जगह है, ये मेरी ज़मीन है, ये मेरा इलाका है, इसलिए मुझे ये जगह पसंद है, और यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ के लोग वाकई मेहमान नवाज हैं, और इस बात के लिए हमें सब अप्रिसिएट भी करते हैं। लेकिन हमें ये बताइए कि फैसिलिटीज़ के एतबार से, अब जिस तरह की मैं कह रहा था कि पूरी दुनिया अब एक ग्लोबल विलेज बन के रह गई है, फैसिलिटीज़ के एतबार से हम कहाँ हैं, डेवलपमेंट के एतबार से हम कहाँ हैं? हम थोड़े पीछे हैं। आपको आज़ादी है, बोल सकती हैं आप, कितने पीछे हैं? हम थोड़े पीछे हैं बाकी जगहों से, बट काफ़ी जगहों से हम आगे भी हैं। अच्छा। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि हम वहाँ आगे और आगे पहुँच सकते हैं। मेरा ये मानना है कि कुछ साल पहले जब मैं स्कूल में थी यहाँ, तो मैं दुनिया बदलना चाहती थी, लेकिन आज मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम खुद को बदले, खुद को बढ़ाए, वो ज़्यादा आसान और ज़्यादा बेहतर है। तो मैंने खुद की सोच को बदलने की और बढ़ाने की कोशिश की। अब दुनिया को बदल तो नहीं सकते, लेकिन हम इम्प्रूव ज़रूर कर सकते हैं अपने हिस्से को। बिल्कुल। तो वो इम्प्रूवमेंट हम अपने कल्चर को बढ़ा के, हम अपने वैल्यूज़ को बढ़ा के, हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, इंटरनेट सबसे बड़ी चीज़ है आज। कहते हैं आज आपको एक बिजनेस खोलना है, एक आपको
अगर 5,000 नए कस्टमर चाहिए तो आप एक आपको 10-15 वेयर हाउसेस चाहिए, लेकिन दो सर्वर्स से भी आज काम हो सकता है। बिल्कुल, आपने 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 जो बात की कि हम कैसे बढ़ा सकते हैं जो अपने मामला थे, उसमें आपने कल्चर की बात की जी। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि हमारा ताल्लुक एक ऐसी सरजमीन से है जिसका सकाफती और तहजीबी जो बैकग्राउंड है बहुत ही स्ट्रांग है। लेकिन आपकी तहजीब जो आपका कल्चर जो है वो आपकी ज़ुबान के बगैर तो अधूरा है जी। तो न सिर्फ मैं खुद ये महसूस करता हूँ बल्कि शायद चंद नाज़रीन का भी हमसे इस्तफसार है जो आपको अप्रिशिएट भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करें जो देख रहे हैं प्रोग्राम को, वो चाहते हैं तुम दफा अहज अगर ये सैन कूर कशर कूर इंग्लैंड रोजान सरस दुनिया पेरान मगर पन्नस वतनस सूस यूत मोहब्बत तेल पन्न जबान सूत मोहब्बत तो वो जान कि यूत नबर फिर थूरत अमिश जबान सोख बरकरार कि अगर अख जत तुम मंज कशर पे करो तथा मह जरूरी कि सह बड़ तुथ ठेठ कशर कि यह वनो कि ना हेको कितबन मज लिखित इस पे पे मदर सन रिश्तदार सू कह तो तुह क्या पुन ख्याल कशर जबान कत हदस तम तुज पर्सनलिटी शख्सियत डेवलप कर मदद कर कश्मीरी जबान हर एक में कोई ना कोई कमी होती है, मैं अभी भी सीख रही हूँ। अच्छा। तो यही एक चीज़ है जो मैं अभी सीख रही हूँ। इंशाल्लाह आप सीख जाएंगे। आप एक ऐसे माहौल में रही हैं जहाँ पर आपके लिए मुमकिन नहीं रहा होगा, जिस तरह आप कह रही थी कि इंडिपेंडेंटली आप वहाँ रहती थी और कोई था भी नहीं घर वालों में से जिसके साथ आप इंटरेक्ट कर पाती अपनी मादरी जबान में। लेकिन हमें ये ज़रूर बताइएगा, खासकर हमारे उन बच्चों तक ये बात पहुँचेगी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, नौजवानों तक बात पहुँचेगी। आपने देखा है मुख्तलिफ ममालिक का आपने दौरा किया है, मुख्तलिफ ममालिक आप घूमी हैं, तो वो लोग कितने संजीदा है, कितने कॉन्शियस है अपनी मदर टंग्स को लेकर? वो जानते हैं अपनी मदर टंग, जो लोग जानते हैं बहुत अच्छी चीज है। ये मेरे अंदर कमी की बात है कि मैं नहीं जानती, बट मुझे समझ आती है। हाँ, मैं गलत एक्सेंट के थोड़ा बहुत कथ करित मगर युतासल छने में कशिर नहीं किया बस हेचन बहुत ये प्रश्न ऐसा तो ही कि जिस तरह हम देखते हैं कि साउथ में जो लोग रहते हैं, अगर हम इसी मुल्क की बात करें, अपने मुल्क की बात करें, दे आर वेरी कॉन्शियस अबाउट देयर मदर टंग्स। आई हैव द आंसर, प्लीज टेल। क्यों? ये अब शुरू किया है, लास्ट आई थिंक जो प्रीवियस सीएम था उमर अब्दुल्ला ने अभी स्टार्ट किया कि स्कूल्स में कश्मीरी पढ़ाना। नहीं, उनसे पहले हुआ था, फारूक थे तब। फारूक अब्दुल्ला मैंने साथ। मेरे टाइम पर स्कूल में कश्मीरी नहीं पढ़ाते थे। मेरे टाइम तो अब पढ़ाते हैं। तो जैसे अब मेरी सिस्टर है जो मेरी छोटी बहन है, वो कश्मीरी पढ़ रही है, वो एग्जाम भी देगी, तो उसकी कश्मीरी लैंग्वेज बहुत अच्छी होगी। साउथ में भी अपनी लैंग्वेज पढ़ाते हैं, जो बाकी कंट्रीज हैं यूक्रेन फ्रांस हर जगह अपनी लैंग्वेजेस भी पढ़ाते हैं इंग्लिश के साथ, माने इंग्लिश इंटरनेशनल लैंग्वेज, बट हमारे यहाँ पढ़ाना शुरू कर रहे हैं। और आपको लगता है कि उससे बड़ा फर्क आ जाएगा? उससे फर्क आएगा। और आपकी जो छोटी सिस्टर हैं वो इस वजह से अच्छी कश्मीरी बोलते हैं कंपेयर टू यू, क्योंकि वो स्कूल में दरअसल इस जुबान को पढ़ रही हैं। बहुत ही अच्छी बात है, एफर्ट के हवाले से आपने अप्रिशिएट किया। तमें बावजूद अगर गुन यू रोजान कहना कहीं नुन चीज सैंग्वेज हंद लिंक म्यूजिकशर बह पानस पसंद जी। एक किस्सा है जो मुझे याद आ गया इस क्वेश्चन के साथ। जब मैं बाहर यूनिवर्सिटी में थी, तो जब वहाँ एक बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है यूके में, फूड एंड कल्चर फेस्टिवल बोला जाता है, तो उसमें एक पर्शियन सिंगर था, ईरानी सिंगर, उसने वो जब उसे पता चला कि मैं कश्मीरी हूँ, वो मेरे पास आया कि हम फ्यूजन करें। अच्छा। वो ईरानी म्यूजिक बजाएगा और मैं कश्मीरी सॉन्ग को लेके हम फ्यूजन करें। और फिर मुझे पता चला डिटेल में जाके, हिस्ट्री में जाके, कि काफी ज्यादा मिलता जुलता है कल्चर एक दूसरे से ही। सगीर कश्मीर को कहते हैं और उनके साथ बड़ा एक तहजीब भी। तो वो इसका आपके क्वेश्चन का आंसर इसी वाक्य से निकल जाता है कि अच्छा हमें ये भी बताइए तो क्या आपने फिर उनके साथ फ्यूजन थोड़ा सा मतलब जो उन्होंने थोड़ा सा काफी साल पुरानी बातें किया जी। खैर ईरान के हवाले से कि कौन सा गाना आता शायद आपको याद ईरान के हवाले से बात चली, पता नहीं इसमें कितनी सदाकत है, समावार वगैरह भी क्या वही से वाजवान
नहीं, समा वाजवान के हवाले से तो खैर मुख्तलिफ रिवायतें हैं, समावार का ताल्लुक मुझे लगता है कि इस ईरान से ज्यादा रूस से है। अच्छा, और उसको वहां समावार ही कहा जाता अच्छा, है। अच्छा, मुझे सवाल ये पूछना था अमीन साहब कि वहां आप किन किन चीजों को मिस करती हैं, वो तो खैर आपसे जरूर जानेंगे हम कि कश्मीर की कौन कौन सी चीजें आपको वहां याद आती हैं माँ बाप के अलावा और अपने वालदेन के अलावा, लेकिन हमें ये बताइए नमकीन चाय आप मिस करती हैं वहाँ? मुझे पूरी दुनिया में मैंने अलग अलग तरह की चाय पी है, टर्किश चाय, इंग्लिश टी, देसी टी, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद नमकीन चाय और ये कश्मीरी रोटी। वाह वाह, बहुत खूब, तो नमकीन चाय खसूसन आपके लिए रखी है, आप पी लीजिए नमकीन चाय। और हमें ये भी बताइए साथ साथ आना कि जो इस प्रोफेशन के साथ वाबस्ता हो जाते हैं लोग, कई ऐसे नौजवान जो अभी आपको देख रहे होंगे अपने घरों में टेलीविजन स्क्रीन्स पर आपका प्रोग्राम देख रहे हैं, आपकी बातें सुन रहे हैं, शायद उनमें भी ये जज्बा पैदा हो रहा होगा कि वो वकालत का पेशा इख्तियार करे, तो हमें ये बताइएगा कि एक अच्छा वकील हम किसे कह सकते हैं, एक अच्छे वकील की क्या क्या खसूसियात होनी चाहिए, एक अच्छा एडवोकेट हम किसे बोल सकते हैं, उसमें कौन कौन सी अच्छी चीज़ें होनी चाहिए? एक अच्छा वकील, जाहिर सी बात है, नॉलेज होनी चाहिए अपनी सब्जेक्ट को लेके, उसे पूरा पता होना चाहिए। इस सब के अलावा जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि एक अच्छा वकील अच्छी चीज़ों को लेके उसको आगे बढ़ाए, अच्छे केसेस को आगे बढ़ाए। बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास जो केसेस आ रहे हैं वो आपके क्लाइंट्स हैं, माना ठीक है आप उनकी बात सुन रहे हो, बट बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एक वकील उन इश्यूज को रेज कर सकता है जो आपको लग रहा है सोसाइटी के लिए ठीक नहीं है। आपके पास क्लाइंट आए या ना आए, आप उनको रेज करो, आपके लिए आपके पास ज़्यादा पावर्स है आम इंसानों को लेके कि आप हाई कोर्ट में रिट फाइल करो, आपके पास ज़्यादा नॉलेज है उनको शेयर करो, लोगों की हेल्प करो, उनको इनक्रेज करो, अपने कल्चर को लेके उसके लिए फाइट करो जो आपको लग रहा है, लीगली लीगल पर्स्पेक्टिव को बढ़ाया जाए बाकी पर्सपेक्टिव से ज़्यादा, क्योंकि जो चीज़ लीगल होगी उसका वैल्यू देर तक और हमेशा रहेगा और बिना नुकसान के रहेगा। आप 12th क्लास की स्टूडेंट थी यहाँ जब यहाँ से आप इंग्लैंड चली गई? जी। और उसके बाद वहीं पे आपने कानून की जो तालीम थी वो हासिल की, तो जाहिर सी बात है फ़र्क तो होगा, मतलब जिस किस्म के माहौल से आप यहाँ से निकल के आ गई और वहाँ का जो एक सिस्टम ऑफ एजुकेशन, मतलब इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वहाँ का सिस्टम जाहिर सी बात है डिफरेंट, तो उसमें एक एडजस्टमेंट का पीरियड होगा, जाहिर सी बात है। अब यहाँ से गई और सीधा उसके साथ एडजस्ट तो नहीं कर पाई, बहुत सारे हमारे बच्चे बच्चियाँ देख रहे होंगे कि अगर आना कर पाई हैं ये सब, और अगर ये एक अपॉर्चुनिटी अवेलेबल, और आज की तारीख में ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बहुत ज़्यादा फिनंशियल स्ट्रेंथ, आजकल एक्सचेंज प्रोग्राम्स में बच्चे जाते हैं अगर उनके पास मेरिट है, तो क्या कहना चाहेंगी आप उनको कि किस तरह से, मतलब वो कौन सी चीजें हैं जो आपको बहुत जल्द उस माहौल के साथ एडजस्ट करने में मदद करती हैं, या अगर कुछ डिफिकल्टीज आपने फेस की तो उनको कैसे आपने कवर किया? यहाँ के लोग जो मेजॉरिटी है वो अच्छे लोग हैं, मैं भी उन्हीं में से थी। तो जब आप अच्छे हो तो लोग आपके साथ मेजॉरिटी अच्छा ही करते हैं। मैं ये भी मानती हूँ अल्लाह का बहुत करम है मुझ पे कि मुझे हमेशा अच्छे लोग ही मिले हैं। तो जब मैं वहाँ गई, जब मैं वहाँ नहीं थी, मैं यहाँ पर गर्ल्स में, मेरे घर पे भी लड़कियाँ थी, मेरे दोस्त नहीं थे, मैं लड़कियों के ही साथ उठती बैठती थी क्योंकि मेरी बहनें लड़कियाँ ही थी वहाँ पे, और यहाँ पे गर्ल्स हॉस्टल होता है, बॉयज़ हॉस्टल वहाँ पे अलग होता है, वहाँ पे हॉस्टल्स नहीं होते, वहाँ स्टूडेंट हॉल्स होते हैं, अकोमोडेशन होती है और मिक्स्ड होता है। तो मैं लड़कों को देख के, उनके साथ पढ़ के, उनके साथ रह के स्टार्टिंग में घबरा गई थी। लड़के बुरे नहीं हैं, बट मैं लड़कों के साथ उठती बैठती नहीं थी, तो मेरे लिए मुश्किल था, मैं डरती थी, और वहाँ का कल्चर एकदम से अलग टाइप के लड़के, तो अलग अलग पूरी कंट्री से, चाइनीज, फ्रेंच, यूरोपियंस, अमेरिकन, पूरी दुनिया से, पूरी दुनिया से, मगर वो अच्छे थे क्योंकि मैं अच्छी थी। मैं पहले चुप चुप रहती थी, मुझे रोड भी क्रॉस करना नहीं आता था। मेरे को काफ़ी कश्मीरी लड़के भी मिले, मैं उन लोग को हमेशा याद रखूँगी। काफ़ी लोग मास्टर्स कर रहे थे और काफ़ी लोग जॉब भी कर रहे थे, उन लोगों ने मेरा बहुत हौसला बढ़ाया, ख्याल रखा, मुझे रोड क्रॉस करना सिखाया। फिर जहाँ मैं पहली अपनी पार्ट टाइम जॉब करी थी 6 महीने के बाद, उन लोगों ने भी मेरी बहुत हेल्प करी। मैं अभी तक, मैं उन सब लोगों के साथ अभी तक कांटेक्ट में हूँ,
मैंने बहुत अच्छे लोग वहाँ मिले, वहाँ पे भी मुझे कश्मीरी मिले और उन सब ने बहुत मदद करी, वो सब मेरे आज मेरे टच में है। मैं कहीं भी पहुँचूँ उनके साथ कभी मेरा रब्ता नहीं टूटेगा। अल्लाह का करम ये है कि हमारे यहाँ जो एक नई पौध है जिसमें आप भी शामिल हैं, वो पूरी दुनिया में फैले हुए हैं और मेरिट की बुनियाद पे हैं, अपनी काबिलियत की बुनियाद पे हैं, अपनी मेहनत की बुनियाद पे। और मुझे लगता है आपसे गुफ्तगू करने के बाद बहुत सारे जो हमारे व्यूवर्स हैं जिसमें खासकर हमारी नौजवान पीढ़ी है, उनमें ये एक उम्मीद जागी होगी कि उनके लिए एक बहुत बड़ी दुनिया है, उनके इस्तकबाल के लिए वो उनका इंतज़ार कर रही है। चाय की प्याली आपके हाथ में है, हम आपसे बातें कर रहे हैं, आप चाय नहीं पी पा रही, लेकिन उसके लिए हम एक गुंजाइश निकालते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में एक प्रोमो हम चला रहे हैं सदात समंदर, जो एक फिल्म बनाई है दूरदर्शन ने और जिसका जिसकी स्क्रीनिंग इसी स्टूडियो में चंद रोज पहले हुई थी और जिसका जिक्र आज के ईमेल में हुआ, ये आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और आना बशीर से कुछ और बातें करने का बहुत मन है इस प्रोमो को आपकी खिदमत में पेश करने के बाद। دوچم نظر تل قستام دوهلی دپان اوسس ونگوچ ویل شام واتو ومیزن ناو شاموک اوس رزوان کران دل اوس دب دب شام بروٹھی عمر اسم یہی نمت سنمت یمن ورین یہی گئی ڈونج گراندھش ایزن اس रुद्राठा पोष बरस पान फिराक छुस गुदरुन बाबा रावान छुस येली बाबान छु वेलकम बैक नाज़रीन, गुड मॉर्निंग जे के प्रोग्राम आप देख रहे हैं और आज के प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करा रहे हैं आना बशीर से। उम्मीद है कि यह गुफ्तगू को आपको पसंद आ रही होगी। और आना, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अगर हम आज के दौर की बात करें, अपने मुल्क की बात करें, यहाँ पर कई ऐसी स्कीमें राइज हैं जिन स्कीमों से बेटियों को पढ़ाने का अब मौका भी फराहम हो रहा है और वो वालदेन भी अपनी बेटियों को पढ़ा सकते हैं जिनकी आमदन ज़्यादा नहीं है, जो ज़्यादा औसुदा हाल नहीं है। लेकिन हमें बताइएगा कि आज के दौर में भी ताहम देखते हैं हम कई ऐसे वालदेन हैं जो बेटों और बेटियों के दरमियान फ़र्क करते हैं, आज भी वो समझते हैं कि बेटियों को न पढ़ाएं, बेटियों को पढ़ाने का क्या फ़ायदा है, क्या कहेंगे ऐसे वालदेन के बारे में और लड़कियों की तालीम क्यों ज़रूरी है? ऐसे वालदेनों के लिए एक ही मैसेज है, अपनी बेटियों को पढ़ाओ, कोई फ़र्क मत करो उनको, जिस तरह बेटों को आप पढ़ाते हो उनसे उम्मीद करते हो कि वो पढ़ने के बाद काम करे, वर्क फील्ड में जाए, बेटियों से भी ये उम्मीद करो, उनको इसी तरह की सोच दो। एक एग्जांपल के साथ, अगर ये सोच पे डिपेंड करता है, अगर आप ग्रोथ आगे बढ़ना चाहते हो तो बेटियों को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है। आज चाइना क्यों इतना आगे है, सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी, चाइना में प्रॉब्लम है पॉपुलेशन, इंडिया से ज़्यादा पॉपुलेशन है, फिर भी वो सेकेंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है जी। क्यों है? क्योंकि उनका 45-50% जो है वो लड़कियां काम कर रही हैं, पढ़ रही हैं, काम कर रही हैं। आज 21st सेंचुरी में अगर आगे बढ़ना है तो आप दूसरों को आगे बढ़ाने की सोच रखो, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। और लड़कियां दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचती हैं। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह, अगर हम अपनी वादी की बात करें या अपनी रियासत की बात करें, अमीन साहब, बेटियों ने कर दिखाया है कि वो किसी से कम नहीं है और उन्होंने अपनी काबिलियत जहानत के बलबूते पर वो आगे बढ़ रही हैं, ज़िंदगी के मुख्तलिफ फील्ड्स में अच्छी खासी कारकर्दगी दिखा रही हैं। पिछली दफ़ा भी एक लड़की से जब हमने अपने नाज़रीन की मुलाकात कराई एक पर्टिकुलर फील्ड में जिन्होंने अच्छा खासा काम किया है, तो आना फिर जिक्र आया कि 2016 साल के दौरान हमारी कई ऐसी बेटियां हैं जिन्होंने खासकर स्पोर्ट्स के फील्ड में बहुत ज़बरदस्त कारकर्दगी दिखाई। फिर जिक्र आया तजम्मुल इस्लाम का भी, एक छोटी सी नन्ही सी बच्ची जिसने किक बॉक्सिंग के फील्ड में उन्हें वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया। और भी बहुत सारी लड़कियां जो बाद में हमारे प्रोग्राम में आई, एक सिलसिला चल पड़ा वो। मेरे ख्याल से अज़हर ने एक और मौजू छेड़ दिया है, उसमें बड़ी लंबी कहानी, लेकिन वो जो आपका अभी जो प्रोफेशनली जिस चीज़ के साथ आप हैं, आपने कहा आप एक इंटरनेशनल ऑफिसर हैं,
लॉ की डिग्री हासिल करने के बाद, उसके बारे में हम ज़रूर बताना चाहेंगे, क्योंकि डिजिग्नेशन जो है उसको देख के मुझे लगा कि आपका ज्यूरिसडिक्शन जो है, जब आप इंटरनेशनल ऑफिसर हो गई तो पूरी दुनिया पे आ गए, इसमें हम भी शामिल हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इस हवाले से आप कुछ पर्टिकुलर किस्म की एक्टिविटीज़ करती होंगी, और उसमें कौन से लोग हैं जिनके साथ आपका ज़्यादा राबिता रहता है, जिनके इश्यूज़ को आप देखती हैं, थोड़ा उस बारे में पता चले तो आगे जाके सिफारिश वगैरह करनी हो के हवाले से करेंगे। मैं इंटरनेशनल ऑफिसर हूँ एजुकेशन फील्ड में। अच्छा, एजुकेशन की, माशाल्लाह। एजुकेशनिस्ट, लीगल अग्रीमेंट्स के अलावा मेरा काम है, जो मेरा रीजन है साउथ एशिया और कभी कभी दुबई भी, इन सब कंट्रीज में जाके स्टूडेंट्स को इंटरव्यू लेना, स्कॉलरशिप्स बांटना। तो मैं स्टूडेंट्स से और पेरेंट्स से ज़्यादा इंटरेक्ट करती हूँ। डिफरेंस है, जब आप इन कंट्रीज, साउथ एशियन कंट्रीज में जब आप इंटरव्यूज लेने जाते हो तो स्टूडेंट्स से ज़्यादा आप पेरेंट्स आते हैं। बच्चा क्या चाहता है वो कम सुनने को मिलता है, बाकी कंट्रीज में बच्चे आते हैं वो क्या चाहते हैं वो सुनने को मिलता है, तो आप ज़्यादा अंडरस्टैंड करते हो। पेरेंट्स आए वेलकम, लेकिन बच्चों को भी साथ लाओ ताकि हम रिलेट कर सके वो क्या चाहते हैं। स्कॉलरशिप बांटने में आसानी हो, बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं। हम नेक्स्ट मंथ एक यही एजुकेशन से रिलेटेड एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, मैं अभी जहां पे कश्मीर में हो रहा है, अप्रैल में, so nice. 3-4 दिन का हो रहा है, तो उसमें भी स्कॉलरशिप्स आएंगी, डिफरेंट कंट्रीज से लोग आ रहे हैं। मैं यूके की तरफ से आ रही हूँ अपनी यूनिवर्सिटी की तरफ से, तो हम स्कॉलरशिप्स डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, लेकिन अभी मैं बता नहीं सकती, वो आ जाएगा न्यूज़पेपर्स में, सब में पता चल जाएगा, उसकी तस्वीर होनी चाहिए, वो होगा, मीडिया है तब वहाँ पे, बट उन्होंने मुझे डिस्क्लोज अभी सीक्रेट रखने को ही कहा है, तो मैं सीक्रेट रख, मैं नहीं बता सकती इनकी तरफ से है, लेकिन मैं जब भी है अप्रैल में है तो बच्चे भी आए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे आए ताकि हम सुन सकें, हमें स्कॉलरशिप्स बांटने में आसानी हो, बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं। तो वेरी नाइस, बहुत अच्छा, बहुत खूब। तो खैर, अगर गुंजाइश होती तो हम आपसे बहुत सारी बातें और करना चाहते थे, लेकिन अभी तक जो कुछ आपने कहा बहुत अच्छा लगा, और हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन ने भी इंजॉय किया होगा आज की इस कन्वर्सेशन को। आपका बहुत बहुत मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि आपने एक तो अपनी ज़िंदगी में, उसमें आपके पेरेंट्स का भी अमल दखल रहा होगा, कि आपने एक फील्ड का इंतखाब किया, उसको परस्यू किया, बड़ा विगरसली परस्यू किया, उसमें एक एक्सलेंस का जो एक लेवल है उसको छुआ, और फिर आज आप दूसरों के लिए भी पर्टिकुलरली एजुकेशन के हवाले से काम करने की पोजीशन में हैं। और मैं उम्मीद रखूंगा कि जब आप अपने प्रोफेशनल जो आपके फ़राइज़ हैं वो जब अंजाम दे रही होंगी, तो जब आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगी, लेकिन इस बात का ज़रूर ख्याल रखेंगे हमारे जो कश्मीर के बच्चे हैं उनको आप जिस हद तक भी गाइड कर सकें, बिल्कुल, जिस हद तक उनके लिए जो मौक़े हैं वो दस्तियाब करवाने में अपना रोल अदा कर सकें। मुझे लगता है कि उस वजह से हमारे मेहमानों की तादाद में इजाफा होगा आने वाले दिनों में, बहुत सारी अन्ना बशीर और बाकी जो लड़के वगैरह आएंगे अपना नाम बना के, हमें उनका इस्तकबाल करके, उनके साथ गुफ्तगू करके, और उनको एक सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन बना के अपने नौजवानों के लिए सामने लाने का मौका मिला। आज के दिन आप हम यहाँ तशरीफ़ आवर हुई, हमारे साथ रहीं, बहुत मुफीद गुफ्तगू आपने की, उसके लिए आपका बहुत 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 शुक्रिया। ना आपको कैसा लगा? आपको हमने नमकीन चाय भी पिलाई, नमकीन चाय तो खैर आप मिस भी करते हैं वहाँ। अच्छा लगा यहाँ आकर? बहुत अच्छा लगा, हमें बहुत अच्छा लगा। आप यहाँ आई, हमारे नाज़रीन से बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और नाज़रीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम देखने के लिए, हमारे साथ रहने के लिए एक घंटा। और इससे पहले कि आप इजाज़त दें, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा, हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती रहती है जब प्रोग्राम की मेज़बानी का मौका दस्तियाब रहता है। चंद दिनों की रुख्सत मुझे मिली है, इंशाल्लाह दोबारा हाज़िर होने का सिलसिला रहेगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा सर जी। और यही गुजारिश कि हर दिन देखते रहिए सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके।